आज मैं आपको स्टील फ्लास्क को क्लीन करने के एक नहीं बल्कि तीन तरीके शेयर करने जा रही हूँ, जिसके बाद आपको स्टील फ्लास्क को क्लीन करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। फ्लास्क के अंदर से चाय की या दूध की स्मेल आ रही है या फिर स्टेन पड़ गए हैं, कोई भी परत इसके अंदर जम गई है या फिर ये काम ठीक से नहीं कर पा रहा है अपना, तो इसके सारे सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर फ्लास्क के अंदर सिर्फ स्मेल आ रही है और ये गंदा नहीं है अंदर से, तो आप ये टिप यूज कर सकते हैं। इस तरह से आपने न्यूज़पेपर का एक रोल तैयार करना है और उसे आपने फ्लास्क के अंदर इस तरह से डाल करके इसका लिड बंद करके रख देना है रात भर के लिए। इस तरह से इसको बंद कर दीजिए और इसे रात भर हमने छोड़ देना है, जिससे न्यूज़पेपर इसके अंदर जितनी भी स्मेल है उसको सोख लेगा और उसके बाद आप इसे नॉर्मल तरीके से वॉश कर सकते हैं। तो इस टिप का इस्तेमाल तब किया जा सकता है जब आपको लगता है कि आपके फ्लास्क के अंदर स्मेल आ रही है लेकिन इसके अंदर किसी तरह के दाग धब्बे या कोई भी काली या पीली परत नहीं जमी है, तब आप इस टिप का इस्तेमाल कर सकते हैं सिर्फ स्मेल हटानी है। तो नेक्स्ट मॉर्निंग आप इस न्यूज़पेपर को निकाल दीजिए। तो इस तरह से न्यूज़पेपर का रोल बना करके इसके अंदर रखने से इसे निकालना आसान हो जाता है। और अब हम इसे वॉश कर सकते हैं डिश वॉश लिक्विड का इस्तेमाल करके आउटर बॉडी को, और इसके लिड वगैरह जो भी हैं उनको अच्छे से क्लीन कर लीजिए और पोंछ करके आप इसे फिर से इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो ये था पहला टिप जो कि सबसे ज़्यादा आसान है अगर आपके फ्लास्क में सिर्फ स्मेल आती है उसके लिए। अब मैं बताने जा रही हूँ दूसरा तरीका। यहाँ पर मैंने एक नींबू लिया है और इसके रस को मैं फ्लास्क में डाल रही हूँ। इस तरीके से आप एक नींबू का रस ले लीजिए। नींबू हम सबके घरों में हर वक्त इजीली अवेलेबल होता ही है, तो ये काफ़ी आसान सा टिप है। और इसके साथ ही हमने सॉल्ट का इस्तेमाल करना है। तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा और डाल दिया है मैंने सॉल्ट इसमें, और उसके बाद हम इसमें गर्म पानी डालने वाले हैं। बॉइलिंग वाटर से थोड़ा सा कम टेम्परेचर होना चाहिए पानी का, और इसको हम डाल देंगे फ्लास्क में। इस तरीके से इसे पूरा भर देना है। इसके बाद इसका लिड बंद कर देना है और इसे रख देना है 4 से 5 घंटे के लिए। अगर आप रात भर रख सकते हैं तो अच्छी बात है। फ्लास्क ज़्यादा गंदा है, ज़्यादा स्मेल आ रही है, तो आपको इसे रात भर छोड़ना होगा। तो ये टिप हम इस्तेमाल कर सकते हैं फ्लास्क को क्लीन करने के लिए। अगर इसमें स्टेन है अंदर की तरफ और स्मेल भी आ रही है, तो आप सॉल्ट का और नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे थोड़ा सा हिला दीजिए और इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए। तो इसे ओवरनाइट छोड़ने के बाद आप इसका लिड ओपन करके इसमें से वाटर को निकाल दीजिए और उसके बाद आप इसे क्लीन कर सकते हैं। इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा है तो आप उसको निकाल लीजिए ताकि ब्रश से रब करने से ये गिरे ना। और इस तरह से आप कोई भी ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं जो बॉटल क्लीन करने वाली ब्रश होती हैं, और अच्छे से इसको रब कर दीजिए ताकि इसके अंदर जो भी स्टेन्स हैं वो अच्छे से क्लीन हो जाएं। और इसे रात भर रखा रहने से स्टेन्स काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं और उसके बाद उन्हें क्लीन करना आसान हो जाता है। अब डिश वॉश लिक्विड की हेल्प से किसी भी स्क्रबर से इसे क्लीन कर लीजिए आउटर बॉडी को, और इसके लिड्स को भी इसी तरीके से साफ़ कर लेंगे। और इसके बाद आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए। फाइनल वॉश आप फ़िल्टर वाटर से कर सकते हैं अगर आप आरओ का पानी यूज करते हैं तो। और ये बॉटल हमारी क्लीन हो चुकी है। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताने जा रही हूँ। इसमें मैं बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर रही हूँ। 2 बड़े चम्मच बेकिंग सोडा लिया है मैंने। बेकिंग सोडा जिसे हम खाने का सोडा भी कहते हैं। और अब मैं डालने वाली हूँ उसमें विनेगर। ये मैंने आधा कप विनेगर यानी कि सफ़ेद सिरका इसके अंदर डाल दिया है, और दोनों के रिएक्शन से इसमें थोड़े से झाग बनते हैं।
तो उसको पहले सेट हो जाने दीजिए। आप वेट कीजिए आधे मिनट के लिए और उसके बाद इसमें गर्म पानी डालना है। इसे पूरा भर देना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। पहले आधा भरिए और उसके बाद इसे पूरा भर दीजिए इस तरीके से। अब हम इसमें सिर्फ स्टील का लिड लगाएंगे और जो प्लास्टिक का लिड है उसे नहीं लगाना है, क्योंकि हमने इसमें बेकिंग सोडा और विनेगर का यूज किया है, जिससे ये थोड़ा डैमेज हो सकता है। इसलिए आप इस लिड को बंद ना करें, इसे हम अलग से क्लीन करेंगे। तो इसे भी आपने 4-5 घंटे के लिए छोड़ना है। जितनी ज़्यादा देर के लिए आप इसे छोड़ेंगे उतनी अच्छी तरीके से क्लीन होगा। और ये भी टिप आप यूज कर सकते हैं जब फ्लास्क के अंदर से बहुत तेज़ स्मेल आ रही हो और इसके अंदर स्टेन्स भी हों और ये अपना काम ठीक से नहीं कर पा रहा हो, यानी कि ये चीज़ों को ज़्यादा देर तक ना ठंडा रख पा रहा हो और ना ही चीज़ों को ज़्यादा देर तक गर्म रख पा रहा हो, तो आप इस टिप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ये अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा, अंदर से एकदम जर्म्स और बैक्टीरिया फ्री हो जाएगा। और उसके बाद हम इसे क्लीन कर लेंगे। तो आप इसे ओवरनाइट छोड़ सकते हैं, तो ये और अच्छी तरीके से क्लीन होगा और बिल्कुल भी स्टेन्स इसके अंदर नहीं रहेंगे। तो मैंने आधा पानी इसमें से निकाल दिया है और इसे मैं थोड़ा सा शेक करने वाली हूँ इस तरीके से। और इसके बाद हम इसे क्लीन कर लेंगे। बॉटल साफ़ करने वाली ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें 1-2 ड्रॉप डिश वॉश लिक्विड भी ऐड कर सकते हैं, ताकि ये और अच्छी तरीके से क्लीन हो जाए और जितने भी स्टेन्स हैं वो एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। और उसके बाद आप आसानी से ब्रश से इसे क्लीन कर सकते हैं। और एक टिप और बता देती हूँ आपको, अगर आपके पास बॉटल क्लीन करने वाला ब्रश नहीं है तो आप 1 बड़ा चम्मच इसमें चावल डाल दीजिए, जो राइस होते हैं, और उसके बाद लिड बंद करके इसे अच्छी तरीके से आपने शेक करना है। अच्छे से हिलाइए तो इसकी अंदर की जो वॉल्स के ऊपर गंदगी जमी है वो सब साफ़ हो जाएगी। इस तरह से आप इसे क्लीन कर सकते हैं। फ्लास्क के इस हिस्से को जर्म्स फ्री करने के लिए और स्मेल हटाने के लिए आप इसके ऊपर लेमन रब कर दीजिए और इसे भी साथ ही साथ छोड़ दीजिए थोड़े टाइम के लिए। तो इससे इसके अंदर भी स्मेल हट जाएगी और ये एकदम बैक्टीरिया फ्री हो जाएगा। और आप चाहें तो सेम प्रोसेस आप रिपीट कर सकते हैं विनेगर के साथ। आप इसे विनेगर से भी वॉश करके रख दीजिए फ्लास्क के साथ साथ। और उसके बाद जब आप फ्लास्क को फाइनली वॉश करेंगे तो आप इसे भी वॉश कर सकते हैं। तो इस तरह से लेमन रब करके रखने से भी इसके अंदर सारी स्मेल हट जाएगी। अब लास्ट में हम डिश वॉश लिक्विड और स्पॉन्ज का इस्तेमाल करके इसे बाहर से भी क्लीन कर लेंगे। तो ये अंदर से और बाहर से हमारा फ्लास्क एकदम चमक जाएगा और सारे स्टेन्स गायब हो जाएंगे। ये देखिए, मैंने इसे साफ़ पानी से वॉश कर लिया है और फाइनली मैंने इसे फ़िल्टर वाटर से क्लीन किया है। उसके बाद आप इसे अच्छे से टॉवल से पोंछ लें और उसके बाद आप इसे फिर से इस्तेमाल कर सकते हैं या आप स्टोर कर सकते हैं इसे। और स्टोर करने से पहले इसके सारे पार्ट्स को अच्छी तरीके से ड्राई कर लें। इस तरह से हमारा फ्लास्क एकदम क्लीन हो गया है, अंदर से बाहर से एकदम बैक्टीरिया फ्री हो चुका है। और इसको साफ़ करने के लिए हमने किसी भी महंगे क्लीनर का इस्तेमाल नहीं किया है, एकदम नेचुरल क्लीनर्स का इस्तेमाल किया है हमने। तो पहला तरीका मैंने आपको बताया था स्मेल हटाने के लिए, उसके लिए आप न्यूज़पेपर का यूज़ कर सकते हैं। अगर स्टेन्स भी है और स्मेल भी है तो आप दोनों तरीक़ों में से कोई भी एक यूज कर सकते हैं, जिसमें मैंने नींबू का और सॉल्ट का यूज करके आपको बताया था, और दूसरे में मैंने विनेगर का और बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करके फ्लास्क को क्लीन करने का तरीका आपको बताया है। इन्हीं मेथड्स को अप्लाई करके आप इलेक्ट्रिक केटल को भी क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक केटल के साथ भी सेम प्रॉब्लम आती है, उसमें भी स्मेल आने लगती है और अगर ज़्यादा दिन तक सफाई ना की जाए तो उसमें भी स्टेन्स पड़ जाते हैं। तो आप इन टिप्स को ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।